धीरे से पटकिए मालिक, दर्द होता है। मालिक एक काम कीजिए, हमको मोटियाइए दीजिए, ये पूरा देहिया पे कट काहे मार रहे हैं। वाह मालिक वाह, सेवा तो ऐसे कर रहे हैं जैसे हमको इंग्लैंड भेजेंगे, अब पका के खा जाएंगे। मालिक हई पूरा वेजिटेबल हमारे पिछवाड़े के अंदर काहे भर रहे हैं? आपके पिछवाड़ा में कोई भरे तो आपको कैसा लगेगा? अब तला गए हैं मालिक, निकाल लीजिए। वाह, टंगरी खाने में मजा आ रहा है। आपका टंगरी कोई खाए तो आपको कैसा लगेगा बताइए।